ਵਿਸ਼ਵ ਪ੍ਰਸਿੱਧ ਸ਼੍ਰੀ ਦੁਰਗਿਆਣਾ ਤੀਰਥ ਵਿਖੇ ਹਰ ਸਾਲ ਹੀ ਅਸੂ ਦੇ ਨਵਰਾਤਰਿਆਂ ਵਿਖੇ ਲੰਗੂਰ ਮੇਲਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਇਸ ਪ੍ਰਾਚੀਨ ਲੰਗੂਰ ਮੇਲੇ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਲੱਖਾਂ ਦੀ ਗਿਣਤੀ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਸ਼੍ਰੀ ਬੜਾ ਹਨੂਮਾਨ ਮੰਦਿਰ ਵਿਖੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਣ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਨ ਇਸ ਮੇਲੇ ਦੌਰਾਨ ਸ਼ਰਧਾਲੂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਲੰਗੂਰ ਦਾ ਚੋਲਾ ਪਵਾ ਕੇ ਭਗਵਾਨ ਸ਼੍ਰੀ ਬੜਾ ਹਨੂਮਾਨ ਮੰਦਿਰ ਵਿਖੇ ਨਤਮਸਤਕ ਹੋਣ ਲਈ ਪਹੁੰਚਦੇ ਹਨ ਅੱਜ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਲੰਗੂਰ ਬਣਾ ਕੇ ਇਸ ਮੰਦਰ ਦੀ ਫਟਾਟੇ ਕਾਣ ਲੈ ਕੇ ਆਇਆ ਇਸ ਮੰਦਰ ਦੀ ਮਹਾਨਤਾ ਬਹੁਤ ਈ ਹੈ ਤੇ ਸੰਤਨ ਪ੍ਰਾਪਤੀ ਲਈ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਮਨੁੱਖਾਂ ਦਾ ਬੰਦੇ ਦੀ ਕੂਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਲੰਗੂਰ ਬਣਾ ਕੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਆ ਜੀ ਨਿਯਮ ਇਸ ਰਤ ਦੇ ਬਹੁਤ ਨੇ ਸਾਰਾ ਦਿਨ ਨੰਗੇ ਪੈਰੀ ਰਹਿਣਾ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਵਾਰ ਪੂਰੇ ਨਮਰਾਤਰੇ ਕਸ਼ਾਇਰੇ ਤੇ ਤੱਕ ਦਿਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੋ ਵਾਰ ਸਵੇਰੇ

महाराणी कमर कृपा रखे रखे करणा प्रणाम गुल कर ज्वाला जी मा कविता मंसा दवी मा गाली चौके वारी मादा दव मा पारू दीव लक्ष्मा सिख मा स्वला मनसा देवी मा बगला मा दरि दिले करण सभु बुधे फुल ते रखण आशीर्वाद ॾे करण को क्या नाम आपका हमारा नाम शास्त्री तो कल से नवरात्रों की शुरुआत हो रही है क्या इसका इतिहास है क्या मानस है लोग तो देखिए ये नवरात्र कल से प्रारंभ हो रहे हैं और जो लंगूर बनते हैं बहुत ही यहाँ की प्राचीन प्रथा है यह हनुमान जी का मंदिर है बैठी हुई यहाँ पर मूर्ति है और रामायण काल से यह मूर्ति है बहुत ही प्राचीन है जिनके संतान नहीं होती है वो हनुमान जी के मंदिर में आकर के यहाँ पर मथा टेकते हैं और उनकी झोली में फल डाला जाता है जब उनके संतान हो जाती है फिर उस बच्चे को वो लंगूर बनाते हैं वो दस दिन तक पूरे दोनों टाइम आकर के मथा टेकाते हैं कल पहला नवरात्रा है कल सुबह से ही वो तीन बजे से ही आ जाते हैं और आकर के पहले पूजा कराते हैं पूजा कराने के बाद में लाल चोला डाल करके वो मत्था टेकते हैं सुबह चार बजे हनुमान जी का मंदिर खुल जाता है और उसके बाद में वो मत्था टेकने के बाद फिर शाम को दोबारा आते हैं और दोबारा मत्था टेकते हैं और हनुमान जी का प्रसाद लेकर के जाते हैं ऐसे ही रोजाना दस दिन तक रोजाना सुबह शाम दोनों टाइम आकर के मथा टेकते हैं और हनुमान जी का आशीर्वाद लेकर के दसवें दिन वो अपना कपचोला उतार करके हनुमान जी के मंदिर में चढ़ा देते हैं और हनुमान जी से आशीर्वाद लेकर के फिर वो अपने यहाँ चले जाते हैं पूरी इंडिया क्या पूरे विश्व से लोग आते हैं यहाँ पर और हनुमान जी के मंदिर में आकर के मथा टेकते हैं और जिन बच्चों ने लंगूर बने होते हैं वो आकर के यहीं पर दस दिन तक रुकते हैं और दस दिन के बाद में फिर वो जाते हैं बहुत ही प्राचीन मंदिर है रामायण काल का ये मंदिर है जब राम जी ने अश्वेक यज्ञ किया था उस समय घोड़ा छोड़ा था तो ने उस घोड़े को पकड़ा था तो यहां पर रा, जो वाल्मीकि जी का आश्रम है है ही पास में है। और हनुमान जी यहां पर आए हैं तो राम जी की पूरी सेना के साथ का युद्ध हुआ है हनुमान जी ने उनके साथ युद्ध नहीं किया है जब हनुमान जी ने देखा कि ये कौन है इतने छोटे छोटे बच्चे हैं और इन्होंने पूरी सेना को परास्त कर दिया है तो उन्होंने ध्यान लगाकर देखा है तो उन्होंने हनुमान जी ने लवकुश के अंदर और राम जी के दर्शन किए हैं उन्होंने कहा यह तो साक्षात प्रभु का अवतार है मैं इनके साथ युद्ध नहीं करूंगा फिर उन्होंने हाथ जोड़ करके बैठ गए हैं और उनसे माफी मांगी है तो लवकुश ने कहा कि तुम बहुत चालाक हो तो लवकुश ने उनको हनुमान जी को यहीं पर वृक्ष से बांध दिया है और तभी से यह बैठी मुद्रा में हनुमान जी की मूर्ति है और कहीं पर भी ऐसी बैठी हुई नहीं है तभी से ये मन्नत है कि जिनके संतान नहीं होती है तो हनुमान जी बच्चों पर प्रसन्न होते हैं और बच्चे को के रूप में हल दिया जाता है उससे संतान होती है फिर उनको लंगूर बनाया जाता है और तभी से ये प्रथा चली आई है बहुत प्राचीन प्रथा है रामायण काल से मंदिर जुड़ा हुआ है और तभी से ये हनुमान जी की यहाँ पर मन्नत है और सभी की मनोकामना वो पूरी करते हैं सिर्फ अमृतसर का यही मंदिर हाँ जी हाँ जी हाँ जी पूरे विश्व में यही एक मंदिर है जिसमें हनुमान जी बनाया जाता है जो लंगूर बनते हैं और कहीं पर भी ऐसे लंगूर नहीं बनाए जाते हैं हाँ लंगूर जब बड़े है। होती है, वो क्या है? नहीं नहीं छोटे बच्चे तो लंगूर बनते हैं फिर उसके बाद में जब वो बड़े हो जाते हैं तो फिर वो बाना पहनते हैं बड़े हनुमान के रूप में बनते हैं हनुमान जी के दास यानी सेवक जो होते हैं उनकी सेवा भाव में वो बनते हैं तो वो फिर बनते हैं ग्यारह मंदिर कमेटियां कल हजारों की लाखों की श्रद्धालु यहाँ पर आएगी कैसे प्रबंध किए जाएंगे नहीं नहीं, नहीं कमेटी की पूरी व्यवस्था होती है यहाँ पे लंगर की व्यवस्था है रोकने की व्यवस्था है यहाँ पे धर्मशाला है फ्री में धर्मशाला है कमेटी की ओर से वहां कोई खर्चा नहीं लगता है लंगर की व्यवस्था है, है और जो छोटे बच्चे लंगूर बनते हैं उनको बाकायदा टेंट ऊपर लगाया है धूप से बचने के लिए उनको जल पिलाया जाता है जल की व्यवस्था रहती है और भक्त तो साथ में रहते हैं उनके में किसी परेशानी की ना हो इसलिए उनकी पूरी देख रेख रहती है कमेटी के द्वारा सारी व्यवस्था चलाई जाती है पूरा कमेटी का सहयोग है इसमें प्रॉपर्टी बेचने और खरीदने के लिए संपर्क करें फेयर डील प्रॉपर्टीज